हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे चीपेस्ट RGB लाइट कीबोर्ड का। चलिए इसको हम ओपन करते हैं। इसको हम ओपन करेंगे। इसके अंदर से हमको कीबोर्ड का बॉक्स मिला। इसमें लिखा हुआ है इंटेक्स ITKB331 लाइटिंग कीबोर्ड। चलिए इसको ओपन करते हैं। खुल जा आराम से, यहाँ से खुलेगा। ये खुल गया। वो यहाँ पे है हमारा कीबोर्ड, पॉलीथीन में पैक है। चलिए इसको ऊपर उठाते हैं और इसको निकालते हैं। वाह, शानदार, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। बहुत ही लाइट वेट है, हल्का लगा मेरे को। पीछे देखेंगे तो इसका ब्लैक फिनिश प्लास्टिक बॉडी है इसका, और अच्छा है, काफ़ी लाइट वेट है। की प्रेस करने पर कुछ इस तरह की आवाज़ आती है। थोड़ा सा हार्ड है लेकिन प्राइस के हिसाब से ठीक है। चलिए इसको अब हम अपने सिस्टम में कनेक्ट करके चेक करते हैं। चलिए चलते हैं। तो हमने सिस्टम में इसको कनेक्ट कर लिया है। देखिए 2 लाइट जल रही है, मतलब ये कनेक्ट हो चुका है। इसको चेक करते हैं। RGB लाइट चालू करने के लिए इसके लिए एक बटन है, इसको हम प्रेस करते हैं। ये चालू हो गया। शानदार, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। इसको दबाने पे ऑन ऑफ ऐसा होता है। अरे वाह, चलिए मजाक छोड़िए। बहुत ही अच्छा दिख रहा है। प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है, कम प्राइस में। मेरे को करीब ये 5 रुपये अंडर में आ गया। फ्लिपकार्ट में ऑफ़र चल रहा था तो मंगाया था मैं। देख सकते हैं आप, यहाँ पे लाइट जल रही है इंटेक्स का ब्रांड का। देखिए, फोकस कीजिए। की वगैरह बढ़िया अच्छा दिख रहा है। इसको नाइट में वर्क करने पे बहुत ही अच्छा ईजी होगा। बहुत ही अच्छा लाइटिंग इफेक्ट दिख रहा है।